नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जितेंद्र और मैं मध्य प्रदेश के शिवपुरी ज़िले से हूँ। मुझे मिमिक्री करने का शौक़ है और मैं मिमिक्री भरे वीडियो डालता रहता हूँ अपने चैनल पर। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज मैं आपको आवाज़ सुनाना चाहूँगा हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री मोदी जी की। मेरे प्यारे देशवासियों, आज आप सभी के सामने एक बात कहने आया। मुझे इस देश पर गर्व है क्योंकि मैं जानता हूं कि इस देश का युवा हो, चाहे जवान हो या फिर किसान हो, आज सभी लोग मेरा जो आत्मनिर्भर भारत का जो सपना था वो पूरा होता मुझे दिखाई दे रहा है। मेरा 125 करोड़ देशवासियों, खुशी का अनुभव होता है जब मैंने अक्षय जी से एक नॉन पॉलिटिकल वीडियो बनवाया था, तो उसमें मैंने आप लोगों की तरह एक अपने जीवन से भरी, अपने जीवन से जुड़ी हुई हर वो सच्चाई बताई थी। मित्रों, बहुत दिनों से एक मन में हिलोर से उठ रही थी कि मैं आपको एक वीडियो बना के दिखाऊं। हर इंसान के पीछे एक एक्टर छुपा हुआ होता है। अब आप ही बताइए, जैसे मैं एक किसान हूं, अगर मैं खेतों में बैठा हूं, आप खेतों में पानी देते हैं कि नहीं देते हैं? मैं जरा आपसे पूछना चाहता हूं। अरे खेतों में पानी भी देते हैं और उसकी जो फसल उगती है तो फसल का उत्पादन भी आप ही लेते हैं। मेरे प्यारे किसान भाइयों, आज जो किसान आंदोलन से कई लोगों को परेशानियां हो रही हैं, तो मैं इसके लिए आपसे क्षमा प्रार्थी हूं। आवाज निकालता हूं। अगर असली मोदी होता तो ये छोटी सी परेशानी भी आपको नहीं होने देता, लेकिन मैं मोदी जी का अपमान नहीं करना चाहता। मोदी जी एक युग पुरुष हैं और उन्हीं की आवाज में मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूं। ऐसे महापुरुष कई सदियों के बाद पैदा होते हैं। आज मेरे भारत देश पर प्रभु श्री राम की कृपा है। अब आप ही बताइए, 492 साल के बाद आज राम मंदिर बन रहा है और आप सभी भारतवासी इसके साक्षी हैं। यह प्रभु श्री राम की कृपा के बिना संभव नहीं था। कई लोग कहते हैं कि कोरोना वायरस मोदी ने फैलाया है। मायों बहनों, मैं आपके सामने कोरोना वायरस फैलाने वाला कौन होता हूँ। आज हमारे देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में कोरोना ने त्राही त्राही मचा दिया है। आज भाइयों बहनों, बहुत बोलने के बाद मैं आपसे इतना ही कहना चाहूँगा कि जब अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करना, ताकि इस नकली मोदी को एक सुख की अनुभूति हो सके। श्याम रंगीला ने भी मेरी मिमिक्री निकाली थी, तो मैं उसको भी थोड़ा रिपीट करके बता देता हूँ। अक्षय जी जब जज बने हुए थे, मैंने अच्छी तरह से वो वीडियो देखा है। श्याम रंगीला ने मैंने किस तरह से आवाज़ निकाली थी। कल रात 8 बजे मैं टीवी देख रहा था, तो मैंने देखा ये रिश्ता क्या कहलाता है धारावाहिक आ रहा है। तो उसमें जो उसका नाम नहीं आ रहा है, हीरोइन होती है, उसने खोए हुए के लड्डू बनाए थे और उसका पति खोए के लड्डू खाए बिना ही दफ्तर चला गया। अब खोए के लड्डू बिना खाए ही चला गया, तो इसका जिम्मेवार कौन है?
कौन है इसका जिम्मेवार? पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि उसे वो खोए के लड्डू खाने चाहिए कि नहीं खाने चाहिए? अक्षय जी, मैं आपसे भी पूछना चाहता हूँ, खोए के लड्डू खाने चाहिए कि नहीं खाने चाहिए? और बना खोआ के लड्डू खा ही चला गया तो उसका मैं क्या करूँ? मायो बहनों, मित्रों, आज इतना बोलता हूँ, कल इससे भी ज़्यादा बोलूँगा। बस आपसे एक ज़्यादा से ज़्यादा अनुरोध यही करना चाहूँगा कि मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। हम कलाकार गरीब जरूर हैं, लेकिन मन से गरीब नहीं हैं। मन का धनी हो आदमी, पैसा क्या है? पैसा तो एक नचनिया पे कमा लेती है। पैसा ही सब कुछ नहीं होता इंसान की जिंदगी में। बहुत बहुत धन्यवाद भाइयों बहनों।